हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल सीमा कुकिंग। आज मैं आपको अमरूद से एक ऐसी दवा बना के दिखाऊंगी, ऐसी मेडिसिन बना के दिखाने वाली हूँ जो कि आपकी पुरानी से पुरानी खांसी को फटाफट से ठीक कर देगी। तो ये देखिए, मैंने लिया है एक पका हुआ अमरूद और इस अमरूद को मैं चारों तरफ से अच्छे से इसको भून लूँगी। इसलिए अमरूद भून रहा है, इसको चारों तरफ से पलट पलट के हम इसको भून लेंगे। और देखिए, अमरूद जो है वो हमें पका हुआ लेना है, कच्चा अमरूद, टाइट वाला अमरूद नहीं लेना है। और उसकी पहचान ऐसे होगी कि आपको दिख रहा होगा कि अमरूद जो है इसका रंग पीला है, और जो हरे रंग के अमरूद होते हैं कच्चे वाले, उससे ये नहीं बन पाएगी। तो टाइम लेगा ये अमरूद भुनने में, क्योंकि अंदर तक इसको भुनने में टाइम लग रहा है। फ्लेम हमें स्लो रखनी है और पलट पलट के चारों तरफ इसको अच्छे से भूनना है। देखिए, इस तरफ दिख रहा होगा आपको, ये भुन गया है। ऐसे ही हम इसको अच्छे से चारों तरफ से भून लेंगे। और डायरेक्ट आप फ्लेम पर मत रखिए, कुछ जाली या कुछ ऐसा स्टैंड सा रख दीजिए आप, तो चारों तरफ इसमें अच्छे से फ्लेम, ये देखिए लग रही है। चारों तरफ से इसको अच्छे से पलट पलट के अंदर तक भुन जाना चाहिए, तब तक इसको पलटते रहेंगे। फिर मैं इसकी फ्लेम ऑफ कर दूंगी और ठंडा होने पे इसको, जो इसका छिलका है, इसको हटा दूंगी। मैं आपको दिखा देती हूँ कि अमरूद कितने अच्छे तरीके से देखिए, हाँ, कितने अच्छे तरीके से ये भुन गया है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। बहुत अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और ठंडा होने के बाद इसको हम छील के छिलका हटा देंगे। और वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा तो ज़रूर आपको फ़ायदा मिलने वाला है। भुनने में थोड़ा टाइम लगता है, देखिए, क्योंकि अगर ये भुनेगा नहीं अच्छे से, अंदर तक इसमें अंदर तक फ्लेम लगनी चाहिए, तो अंदर तक ये भुन जाएगा। कितनी भी पुरानी खांसी क्यों ना हो, ये अमरूद आप भूनिए और इसको आप खाइए। खांसी आपकी तुरंत, आपको लाभ मिलेगा खांसी में। चलिए, तो हमारा अमरूद भुन चुका है। अब हम इसको देखिए चेक करने के लिए, हाँ जी, देखिए ये अंदर तक भुन गया है। अब इसका एक कट लगा दिया इसके अंदर सेंटर से, हाँ जी। अब जो हमारा काला नमक है, स्पून की हेल्प से इसके सेंटर में ऐसे इसके अंदर ये भर देंगे। और थोड़ी देर भूनेंगे, नमक अंदर तक अच्छे से इसमें भर दिया। और इसको उतारने के बाद अब मैं इसकी फ्लेम ऑफ करने जा रही हूँ। फ्लेम को ऑफ कर दिया। काला नमक इसके अंदर नाइफ की हेल्प से इसके अंदर फिल कर दिया। और जब हम इसको खाने बैठेंगे तो इसका छिलका ज़रूर हटाएंगे। छिलका ऊपर से आसानी से हट जाएगा। तो देखिए कि खांसी, पुरानी से पुरानी काली खांसी, कैसी भी खांसी हो, इस अमरूद का सेवन करने से क्विक आपको रिलीफ मिलेगा। काला नमक और भुना हुआ अमरूद, इसके छिलके को ज़रूर हटाना है। अभी ये गर्म है इसलिए मैं नहीं हटा रही हूँ, अभी मैं हटा के दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ कि इस तरीके से छीलने के बाद अमरूद हमारा ऐसा दिखेगा। और दूसरा पार्ट ये है, ये देखिए, इसका भी छिलका ऐसे ही हटा लेंगे। और ये मेडिसिन तैयार हो गई। आप भी इसको बनाइए और अपने घर में किसी को भी, बच्चे बड़े, किसी को भी पुरानी से पुरानी खांसी हो, उसको तुरंत ठीक कीजिए। थैंक यू।